Hello everyone, I welcome you all to the video lecture series of Emerging Domain in Electronics Engineering. Subject code is KEC201T and here we are in lecture number 3 of unit number 3. So in the previous lecture we have started operational amplifier practical circuit or you can say applications जहाँ पे हमने बहुत important fundamental सीखा था कि किसी भी operational amplifier configuration के अंदर किस तरह से output voltage calculate की जाती है, what is the output voltage, what is the respective voltage gain, that is V0 by VI concept, right? Now in this lecture हम similar जैसे हमने last lecture में सीखा है उसी basis पे next applications की बात करने वाले हैं, like summing amplifier, differentiator and integrator. But before proceeding to this lecture, मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आप previous lecture में जो हमने application सीखी हैं, वो एक बार अच्छे से करें, उसके बाद ही आप ये application सीखेंगे, तो आपको more confidence के साथ आप उतना ही अच्छा understand कर पाएंगे और आपका interest बहुत अच्छा develop होने वाला है, right? तो चलिए अपना lecture शुरू करते हैं for these applications on operational amplifier applications. So summing amplifier. तो सबसे पहली application है summing amplifier and as the name defined this is summing amplifier. अब अगर आप यहाँ पे circuit देखें तो इस circuit बिल्कुल same वही inverting amplifier है. There is a negative positive terminal symbol. Negative terminal पे RF connected है. Now इस negative side पे जो अभी तक हमने केवल single resistance देखा था. There is only single resistance जहाँ पे हमने input supply apply की थी. Now there are two more resistance applied over here. एक आपका V2 supply apply होगी, एक V3 supply apply होगी. That means कि when more than one input supply is applied over your inverting terminal, then it becomes a summing amplifier. और क्योंकि मैं ये combination inverting input पे apply कर रहा हूँ, that's why मैंने bracket में लिखा है inverting summing amplifier. अगर वहीं पे ये combination आप ये combination यहाँ से move करा दें and if we are connected over this, right, on the positive terminal, then it becomes a non-inverting summing amplifier. तो one by one दोनों ही application देखते हैं. तो this is a summing amplifier circuit और अब मैं इसमें output voltage drive करने वाला हूँ जो मुझे बताए कि output जो है वो input पे किस तरह से depend कर रही है, input का sum कर रही है या नहीं कर रही with amplification. So output voltage calculate करना means the two steps. कौन से थे वो दो steps? सबसे पहला negative terminal voltage, that is value of VA due to virtual ground, right? So due to virtual ground सबसे पहला step होता है हमारा due to virtual ground. What is the value of VA? VA is equal to positive node voltage और positive node की voltage क्या है? That is ground, यानी कि zero. तो VA is equal to कितना हो गया? 0 volt. Now apply KCL at negative node, यानी कि अब मुझे KCL apply करना है at negative node. So now at this time at this negative node कितनी branches है मेरे पास? जी हाँ, अब की बार this is the first branch, this is the second branch, this is the third branch and this is the fourth branch. यानी कि अगर suppose मैं यहाँ पे I1 incoming मान रहा हूँ, यहाँ पे I2 incoming मान रहा हूँ, I3 incoming मान रहा हूँ and this is suppose I4 outgoing current. So what is the KCL? KCL कहता है sum of incoming, यानी कि I1 plus I2 plus I3 is equal to I4. Right, sum of incoming current equals to sum of outgoing current. तो outgoing current केवल single है, that's why I4. Op-amp branch में कोई current consider नहीं होती है, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं. So we have the KCL value. Now apply the voltage equation, यानी current को voltage की term में convert कर लीजिए. So what is the I1 value? I1 become V1 minus VA divided by R1 plus I2 के लिए हो जाएगी initial voltage minus final voltage, यानी कि V2 minus VA divided by resistance R2. और similarly I3 current की value हो जाएगी initial voltage minus final voltage divided by resistance R3 is equal to what is I4? Initial value is VA minus final value is V0 divided by RF. Now what is the value of VA over here? VA is equal to 0. तो जैसे ही आप यहाँ पे VA 0 put करेंगे, सारा VA खत्म हो जाएगा, ये RF ultimately इधर multiply हो जाएगा with minus sign. So what is the value of V0 become? V0 become minus of RF, अगर मैं बाहर कर दूँ, तो it become V1 by R1 plus V2 by R2 plus V3 by R3. तो ultimately क्या हो रहा है? Amplification भी हो रहा है, there is amplification factor, but V1 plus V2 plus V3, एक तरह से sum भी तो हो रहा है ना, सारी जो हमने input side voltage लगाई है, उनको sum कर रहा है. So that's why it is called the summing amplifier. और आपको अच्छे से देखना है summing amplifier के केस में, तो अगर मैं बोलूं कि R1, R2 और R3 तीनों resistance equal हैं, that is equal to R, right? अगर ये तीनों resistance हमारे equal हैं, equal to R, तो इस formula में ये तीनों resistance R में convert हो जाएंगे, तो what did it become? It become minus RF upon R V1 plus V2 plus V3. So it's clearly indicate what we have studied in inverting amplifier. हमने inverting में पढ़ा था कि V0 is equal to minus RF by R1 into input voltage. Now what is the input voltage over here? Input voltage is the sum of these three voltage when these three resistance are equal.
राइट. सो दिस इज द आउटपुट वोल्टेज ऑफ समिंग एम्पलीफायर. ये सारी कन्फिग्रेशन जो मैं आपको यहाँ पे करवा रहा हूँ, ये सभी सर्किट आपको याद भी रखने हैं. और इनके अलावा इसी टाइप का सर्किट पेपर में मेंशन आया था, अभी मैं आगे लेक्चर्स में आपको एग्जांपल्स भी दूंगा कि अगर सर्किट गिवन है तो आप किस तरह से आउटपुट वोल्टेज कैलकुलेट करोगे. प्रोसेस यही रहना है, बट ऐसा कुछ नहीं कि आप कन्फिग्रेशन की पहचान करो कि कौन सा सर्किट है. नो नीड, जस्ट अप्लाई दीज टू स्टेप ड्यू टू वर्चुअल ग्राउंड एंड अप्लाई KCL, वी गॉट द आउटपुट इन एनी सर्किट ऑफ ऑप एम्प. राइट. नाउ द नेक्स्ट केस इज समिंग एम्पलीफायर नॉन इन्वर्टिंग केस. तो अगर मैं इस पूरे ब्लॉक को, जो मैंने आपको पहले बोला था V1, V2, V3 वाली ब्रांच को नॉन इन्वर्टिंग एंड पे कनेक्ट कर देता हूं, देन इट बिकम्स अ नॉन इन्वर्टिंग समिंग एम्पलीफायर. तो बिल्कुल सेम टू सेम वही जैसे हमने एनालिसिस करी है कि व्हाट इज द वोल्टेज एट दिस नेगेटिव टर्मिनल नाउ. तो व्हाट इज द वोल्टेज एट नेगेटिव टर्मिनल, जो वोल्टेज हमारी पॉजिटिव टर्मिनल पे. अब क्या पॉजिटिव टर्मिनल पे कौन सी वोल्टेज है, क्या V1 वोल्टेज है, क्या V2 वोल्टेज है, क्या V3 है? जी नहीं, आई डोंट नो. सो दैट्स व्हाई पहले मुझे यहां पे पॉजिटिव नोड की वोल्टेज कैलकुलेट करना पड़ेगा, व्हाट इज द पॉजिटिव नोड वोल्टेज. तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, एक KCL अप्लाई कर लूंगा एट पॉजिटिव नोड. नाउ व्हाट इज दिस KCL सेज कि अगर सपोज हमने यहां पे I1 करंट माना, यहां पे I2 करंट और यहां पे I3 करंट, और ये आगे ऑप एम्प ब्रांच है तो उसमें तो कोई करंट जाता ही नहीं है. सो व्हाट इज माय KCL सेड कि I1 प्लस I2 प्लस I3 इज इक्वल टू 0. सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ I1 बिकम, I1 की वैल्यू हम लिखेंगे V1 माइनस VA डिवाइड बाय R1 प्लस VB दैट इज V2 माइनस VA डिवाइड बाय R2 प्लस V3 माइनस VA डिवाइड बाय R3 इज इक्वल टू 0. अब अगर मैं यहाँ पे VA की वैल्यू को सॉल्व करूं बाय सॉल्विंग दिस इक्वेशन, तो व्हाट वी गेट V1 अपॉन R1 एक साइड कर लिया, V2 अपॉन R2 अपॉन कर लिया हमने, V3 अपॉन R3 कर लिया, और ये VA वाले टर्म्स अगर हम राइट हैंड साइड पे कर दें तो VA कॉमन हो जाएगा 1 बाय R1, 1 बाय R2, 1 बाय R3. राइट. सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ VA बिकम्स, VA बिकम्स दिस कंप्लीट वैल्यू डिवाइडेड बाय दिस फैक्टर 1 बाय R1 प्लस 1 बाय R2 प्लस 1 बाय R3. राइट. तो दिस इज द वैल्यू ऑफ VA. नाउ VA की वैल्यू आ गई, तो अब मैं अपने इस नेगेटिव नोड पे वैल्यू एप्लीकेशन कर सकता हूं कि व्हाट इज माय फर्स्ट स्टेप, व्हाट इज द नेगेटिव नोड वोल्टेज, नेगेटिव नोड वोल्टेज इज इक्वल टू पॉजिटिव नोड वोल्टेज. तो ये VA की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली. नाउ अप्लाई KCL एट नेगेटिव नोड. सो इट सेज सपोज दिस इज द करंट ब्रांच दैट इज I4 एंड दिस इज द करंट ब्रांच दैट इज I5. सो KCL अप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा I4 इज इक्वल टू I5. नाउ व्हाट इज द I4 वैल्यू दिस टाइम, इनिशियल वोल्टेज इज 0 माइनस फाइनल वोल्टेज इज VA डिवाइड बाय R इज इक्वल, दिस इज बेसिकली R1, तो यू विल टेक R1, तो 0 माइनस VA डिवाइड बाय R1 इज इक्वल टू VA माइनस V0 बाय RF. राइट. और यहां से अगर मैं V0 की वैल्यू को सॉल्व करूं तो व्हाट इज V0, V0 इज 1 प्लस RF बाय R1 इनटू VA. राइट. क्योंकि एक तरह से नॉन इन्वर्टिंग मोड में है तो नॉन इन्वर्टिंग का ही फॉर्मूला यहां पे जनरेट होगा, आप बेसिक KCL से भी देख सकते हैं. तो V0 बिकम 1 प्लस RF बाय R1 इनटू VA, और VA की वैल्यू हमने कैलकुलेट करी है. सो सब्स्टिट्यूट दिस वैल्यू ओवर हियर, वी गॉट द फाइनल एक्सप्रेशन ऑफ V0 एंड दिस इज V0 इज इक्वल टू 1 प्लस RF बाय R1 इनटू दिस वैल्यू. सो दिस इज द वे कि आपके पास केवल और केवल दो ही स्टेप हैं कि नेगेटिव नोड KCL, नेगेटिव नोड की वोल्टेज पहले जो कि पॉजिटिव नोड से आती है, राइट, और उसके बाद नेगेटिव नोड पे KCL, तभी फाइनली मुझे आउटपुट वोल्टेज मिलेगी. अब मैंने तो यहां आपको दोनों कॉन्फ़िगरेशन बताई हैं, समिंग एम्पलीफायर इनवर्टिंग नॉन इनवर्टिंग, बट इन द केस ऑफ पेपर अगर आपको केवल समिंग एम्पलीफायर पूछा जा रहा है तो नाउ यू हैव अ चॉइस कि आप कोई भी सर्किट वहां पे एक्सप्लेन कर सकते हैं. जनरली बाय डिफॉल्ट हम इनवर्टिंग सर्किट को एक्सप्लेन करते हैं, दिस इज द समिंग एम्पलीफायर इनवर्टिंग सर्किट, इसको ही हम एक्सप्लेन करते हैं. आप चाहें तो नॉन इनवर्टिंग कर सकते हैं, बट अगर नाम से पूछा जाए तो वही पर्टिकुलर सर्किट एक्सप्लेन कीजिएगा, या अगर सर्किट आपके पास ऑलरेडी बना आ गया जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम बना आता है, तो आप फिर तो बहुत इजीली आउटपुट कैलकुलेट कर सकते हैं बेस्ड ऑन द टू स्टेप जो मैंने अभी तक आपको सिखाए हैं. राइट. नाउ अगर मैं नेक्स्ट एप्लीकेशन की बात करूं तो नेक्स्ट एप्लीकेशन इज डिफरेंशिएटर. जी हां, मैंने बताया था मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करता है, सो द नेक्स्ट वन इज डिफरेंशिएशन, यानी कि ऐसा सर्किट जिसमें आउटपुट वोल्टेज इनपुट वोल्टेज के डिफरेंशिएशन के बराबर हो. एम्पलीफिकेशन तो हो ही रहा है बाय दिस फैक्टर, बट डिफरेंशिएशन भी हो रहा है. तो दिस इज द बेसिकली सर्किट फॉर डिफरेंशिएटर. और अगर आप देखेंगे तो ये बेसिक सर्किट है आपका इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, जहां पे R1 को, जो R1 रेजिस्टेंस था यहां पे, दिस R1 इज रिप्लेस बाय दिस कैपेसिटर C1. राइट. तो ये केवल आपको चेंज याद रखना है डिफरेंशिएटर के केस में कि R1 जो है वो C1 से रिप्लेस हो गया. अब अगर मैं इसकी सिंप्लीफिकेशन यानी एनालिसिस की बात करूं तो एनालिसिस में हमने क्या सीखा है, व्हाट इज द नेगेटिव टर्मिनल वोल्टेज. तो नेगेटिव टर्मिनल वोल्टेज क्या होगी, VA इज इक्वल टू 0 ड्यू टू वर्चुअल ग्राउंड कॉन्सेप्ट, क्योंकि पॉजिटिव टर्मिनल की वोल्टेज क्या है, 0 है. अब
अगर हम यहाँ पे KCL लगाते हैं, नाउ द सेकेंड स्टेप इज KCL एट नेगेटिव नोड. तो KCL क्या कहेगा, सपोज मैंने यहाँ की करंट मानी I1, यहाँ की करंट मानी I2, सो ये कहेगा I1 इज इक्वल टू I2. नाउ I2 की वैल्यू भी मैं लिख सकता हूँ, I2 की वैल्यू क्या है, VA माइनस V0 डिवाइड बाय RF, इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है. बट प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम है दिस टाइम I1 की वैल्यू. जी हाँ, कैपेसिटर के अक्रॉस करंट कैसे लिखेंगे. अब तक हम पढ़ते आ रहे हैं कि रेजिस्टेंस के अक्रॉस करंट का फॉर्मूला होता है, दैट इज I इक्वल टू V अपॉन R, हमने फॉर्मूला यूज कर लिया. बट व्हाट इज द करंट वैल्यू अक्रॉस द कैपेसिटर, सो करंट वैल्यू अक्रॉस कैपेसिटर होती है दैट इज C इनटू dV बाय dt. जी हाँ, कैपेसिटर के अक्रॉस करंट लिखा जाता है C इनटू dV बाय dt. तो अगर मुझे इस I1 की वैल्यू को लिखना है तो कॉन्सेप्ट ये रहेगा, सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ C ओवर हियर, दैट इज C1, d by dt अपनी जगह पे रहेगा. नाउ व्हाट इज द वोल्टेज, वोल्टेज है इनिशियल वोल्टेज माइनस फाइनल वोल्टेज, दैट इज Vi माइनस Va. राइट, नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ Va, Va इज 0, तो जैसे आप यहां पे Va 0 पुट करेंगे यू विल गेट V0 इज इक्वल टू माइनस Rf into C1 dVi by dt. दैट इज द सिंपल वोल्टेज कैलकुलेशन इन केस ऑफ दिस सर्किट. तो आप देख सकते हो सर्किट में कैसे भी चेंजेस कर दो. राइट, अब ये सर्किट तो जैसे मैं पहले ही बोल चुका हूं आपको याद रखना है, बट सर्किट में कैसे भी चेंज कर दो, जहां आपने एक बार सर्किट बनाया उसके बाद आप मैथमेटिकल कैलकुलेशन बहुत इजिली कर लेंगे. और ये सर्किट एज इट इज पेपर में पूछे जाते हैं कि एक्सप्लेन द डिफरेंशिएटर सर्किट यूजिंग ऑप एम्प या ड्राइव द आउटपुट वोल्टेज ऑफ डिफरेंशिएटर यूजिंग ऑप एम्प. राइट, सो केवल आपको वहां पे सर्किट बनाना है, ये दो स्टेप अप्लाई करने हैं, गॉट द आउटपुट वोल्टेज, और ये आउटपुट वोल्टेज अपने आप में एक्सप्लेन कर रहा है कि दिस इज नेगेटिव साइन, क्योंकि यहां पे वोल्टेज इन्वर्टिंग इनपुट पे लगी है. आर एफ सी वन ये एक एम्पलीफिकेशन फैक्टर है, और डी वी आई बाय डी टी दैट इज इनपुट का डिफरेंशिएशन हो रहा है. राइट, इन द सिमिलर वे आप बना सकते हो. नेक्स्ट एप्लीकेशन है इंटीग्रेटर. नाउ इन दिस सर्किट यू कैन सी दिस आर एफ इज रिप्लेस बाय कैपेसिटर सी एफ. अब यहां पे आर वन अपनी जगह पे है, आर एफ इज रिप्लेस बाय सी एफ, बाकी पूरा सर्किट एज इट इज वही है जो हमने इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में देखा है, या आप कह सकते हो डिफरेंशिएटर में भी देखा है. तो वही सेम एनालिसिस, व्हाट इज द नेगेटिव नोड वोल्टेज, नेगेटिव नोड वोल्टेज इज जीरो बिकॉज पॉजिटिव टर्मिनल की वोल्टेज जीरो है. सो व्हाट इज द अप्लाई केसीएल, तो यहां पे हमने I1 मान लिया, यहां पे हमने I2 मान लिया, सो केसीएल अप्लाई करेंगे, I1 इज इक्वल टू I2. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ I1, I1 बिकम Vi माइनस Va डिवाइडेड बाय R1 इज इक्वल टू व्हाट इज द I2, इनिशियल वोल्टेज इज Va माइनस V0, बट क्योंकि कैपेसिटर के अक्रॉस है तो ये लगेगा C ऑफ F d by dt, इनिशियल वैल्यू इनिशियल वोल्टेज माइनस फाइनल वोल्टेज. नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ VA, VA इज 0, सो अगर इस इक्वेशन को सॉल्व करें तो ये हो जाएगा VI अपॉन R1 इज इक्वल टू CF d by dt ऑफ V0. राइट, सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ V0 फ्रॉम हियर, अगर मुझे यहां से V0 चाहिए तो मुझे दोनों साइड का क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन. जी हां, इंटीग्रेशन ऑफ दिस मींस माइनस वन अपॉन आर वन सी एफ आपका इंटीग्रेशन से बाहर, बिकॉज दीज टू वैल्यूज आर कॉन्स्टेंट. इंटीग्रेशन किसका होगा, Vi का होगा, और दिस इक्वल टू V0, तो दिस बिकम V0 इज इक्वल टू माइनस वन बाय आर वन सी एफ इंटीग्रेशन Vi dt. राइट, सो दीज आर द सिंपलेस्ट सर्किट बेस्ड ऑन ऑप एम्प, और ये सर्किट ऐसे हैं जो बहुत बार एक्सप्लेन करने के लिए आते हैं. जैसे मैंने डिफरेंशिएटर बोला था, सेम इंटीग्रेटर आता है कि इंटीग्रेटर एक्सप्लेन कीजिए यूजिंग ऑप एम्प या ड्राइव द आउटपुट वोल्टेज इन केस ऑफ इंटीग्रेटर यूजिंग ऑप एम्प. सो दीज आर द एप्लीकेशन बेस्ड ऑन ऑप एम्प जो हमने इस लेक्चर में कवर करी है, डिफरेंशिएटर, इंटीग्रेटर एंड समिंग एम्पलीफायर, एंड ऑल एप्लीकेशंस आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सभी के सर्किट आपको याद रखने हैं. सो इस लेक्चर में यही तक रखते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आगे एप्लीकेशंस की बात करेंगे, जहां पे आप लोग देखेंगे डिफरेंशियल एम्पलीफायर और सब्ट्रैक्टर. जैसे हमने यहां पे एडर देखा है, अभी वहां पे सब्ट्रैक्टर भी आएगा. सो बने रहिए मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में. थैंक यू.